बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम इबरारुल्लाह है। मैं नौशहरा से ताल्लुक़ रखता हूँ। और मेरी अम्मी जो है तो वो बहुत दिनों से बीमार थी। उसके बैकबोन में थोड़ा सा मसला था, जिसकी वजह से उसके पाँव में बहुत दर्द हो रहा था। तो हमने बहुत सा इलाज कराया उनके लिए, दवाइयाँ सब कुछ, हर अस्पताल में गए। फिर हमने फ़ेसबुक के ज़रिए यहाँ का पता ढूंढा, जिसमें यहाँ पे हम आके ना तो इन्होंने दवाइयों से मतलब कुछ नहीं किया, सब कुछ अपने हाथों से किया। और मेरा मशवरा आपके लिए ये है कि यहाँ पे आके ना आपको बहुत सुकून मिलेगा। दवाइयों से बेहतर इलाज यहाँ पे हो सकता है। और अभी मतलब हमारा जो मरीज़ है वो बहुत पहले से बहुत अच्छा हो गया है इंशाल्लाह। और यहाँ पे आपको बहुत सुकून मिलेगा। वस्सलाम।